Good morning students, welcome you all to online classes. This is your English video. Okay students, so let's start our class. In last class we are talking about phonic sound of I. Today we also continue this phonic sound of I. तो स्टूडेंट्स आपको याद होगा कि मैंने आपको आई साउंड की बहुत सारी स्पेलिंग आपको पढ़नी सिखाई थी और उसकी स्पेलिंग बताई थी आपको। आई होप कि जो मैंने आपको होमवर्क दिया था आपने होमवर्क कंप्लीट किया होगा, है ना? किया कि नहीं किया आप सबने? ये सब मैंने आपको लिखने के लिए कहा था कि आप ये वर्ड्स लिख लीजिएगा कॉपीज़ में। आपने अगर काम नहीं किया है तो पहले अपना काम कंप्लीट कर लीजिए, उसके बाद आगे जो मैम करवा रही हैं उसको करिएगा। ओके, तो चलिए नेक्स्ट एक्सरसाइज में आपकी है, देखिए एक्सरसाइज है आपकी, इसमें लिखा हुआ है रिकॉग्नाइज द पिक्चर्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स। आपको ये पिक्चर्स देखनी है और आपको स्पेलिंग इसकी कंप्लीट करनी है, ठीक है? तो देखिए फर्स्ट पिक्चर में देखिए ये दो बच्चे हैं, ये आपस में क्या कर रहे हैं? ये झगड़ा कर रहे हैं। झगड़ा यानी लड़ाई कर रहे हैं, और लड़ाई को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फाइट। फाइट की स्पेलिंग क्या होती है? FIGHT, फाइट। ओके, नेक्स्ट वर्ड है, ये क्या है? बल्ब है। बल्ब से क्या निकलती है? रोशनी यानी कि लाइट। तो ये क्या वर्ड हुआ? LIGHT, लाइट। ऑलराइट, नेक्स्ट देखिए ये पिक्चर है रात का। रात में क्या होता है? चंद्रमा निकलता है, तारे निकलते हैं। रात को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? नाइट। तो NIGHT, नाइट। उसके बाद ये क्या है? फाइल बनी है। तो फाइल को की स्पेलिंग क्या है? FILE, फाइल। ये कौन सा एनिमल है बच्चों? टाइगर। टाइगर है ना, चीता। तो टाइगर की स्पेलिंग होती है TIGER, टाइगर। फिर यहाँ क्या लिखा हुआ है? 10 माइल्स। बोर्ड पे लिखा हुआ 10 माइल्स यानी कि 10 किलोमीटर दूर है। तो माइल्स की स्पेलिंग होती है MILES, माइल्स। ओके, चलिए कुछ और भी हम कर लेते हैं, आपको और क्लियर हो जाएगा अच्छी तरह से। राइट द राइमिंग वर्ड्स, वन इज डन फॉर यू। ठीक है, जैसे कि आपका पहला वर्ड है फाइट। फाइट का आप क्या करेंगे? फाइट लिखेंगे और बाइट, इसका राइमिंग वर्ड हो गया। ओके, नेक्स्ट वर्ड है लाइट। लाइट का राइमिंग वर्ड राइट एंड काइट। ठीक, पाइन, पाइन, फाइन, माइन, ऐसे राइमिंग बनता है। जैसे लाइट, राइट, काइट, पाइन, फाइन, माइन, ये राइमिंग होते हैं जिनके लास्ट में आपका ल एकदम एग्जैक्टली सेम आता है। ठीक है, उसके बाद देखिए फाइंड द ऑड वन आउट है। ये ऑड वन आउट का मतलब होता है, आपके सामने कुछ वर्ड दिए हैं। ऑड का मतलब होता है बच्चों जो बिल्कुल अलग हो, जो बिल्कुल मैच नहीं करते हो, उन वर्ड्स को आपको अलग करना है। जैसे है राइट, साइड, ये टाइल। तो राइट एंड साइड तो मैच कर रहा है, दोनों के लास्ट में GST आ रहा है, IGST आ रहा है, सेम साउंड कर रहे हैं, दोनों राइमिंग सेम है। बट टाइल डिफरेंट है, टाइल बोलने में अलग है ना, तो हमारा टाइल क्या हो गया? ऑड वर्ड हो गया। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड है बाइट, डाई, काइट। तो देखिए बाइट, काइट, बाइट और काइट तो सेम है, बट डाई तो अलग हो गया। डाई अलग साउंड आ रहा है, अलग राइम आ रहा है ना, तो डाई हमारा क्या हो गया? ऑड वर्ड हो गया। ठीक है, तो इस तरह से हमने फोनिक साउंड ऑफ आई की एक्सरसाइजेस कर ली हैं। अब आपको कॉपी में क्या करना है? आपको कॉपी में ये लिखना है, आप लिखेंगे फिल द ब्लैंक्स और ये वर्ड लिख लेंगे। आप पिक्चर्स अगर ड्रॉ हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं अगर कर पाते हैं तो कोई बात नहीं। तो आप जैसे ये वर्ड लिखेंगे F ब्लैंक करेंगे IGST, इस तरह से फिल द ब्लैंक्स के टाइप में करवाएंगे। ये वर्ड्स लिख लेंगे। कितने वर्ड्स हैं? 6 वर्ड्स हैं। ये आपके 1 पेज में आपके आ जाएंगे, आप ये लिख लीजिएगा और ये राइमिंग वर्ड्स आप कर लीजिएगा। राइमिंग वर्ड्स आप जरूर कीजिएगा, ये आपके एग्जाम में भी आएंगे। ओके, आपके बहुत जल्दी टेस्ट होने वाले हैं। जितना भी आपको करवाया गया है सब बच्चों को अपना काम कंप्लीट कीजिए, तैयारी कीजिए, लर्न भी करिए। और जो भी आपको मैम करवाती हैं, लर्न करने का तरीका क्या होता है? लिख लिख के देखना। आप मम्मी से कहिए मम्मी मुझे लिखने का दे दीजिए, मम्मी आपको लिखने के लिए देंगी, आप लिखिएगा, फिर मम्मी से अपनी चेक करवाइएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो आज की वीडियो में इतना ही। हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।